कुछ चीजें खराब होने के बाद और ज्यादा यूजफुल हो जाती हैं। अब इस ब्रश को ले लो। पेंटिंग कर करके मैंने इसका हाल बुरा कर दिया है, पर इसे फेंकने के बजाय मैं इसे यूज करके कुछ ऐसा बनाऊंगी जिससे आपकी एक बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पेड़ पौधों की झाड़ पत्ती नॉर्मल ब्रश से बनाने में कितना टाइम लग जाता है, जबकि इस खराब ब्रश से आप इन्हें बहुत इजीली बना सकते हो। और हाँ, सिर्फ यही नहीं, ऐसे ब्रशेस को यूज करके आप डिफरेंट टेक्सचर बना सकते हो या स्टार्स भी बना सकते हो। यार वैसे तो मुझे सारे ही पेड़ पौधे अच्छे लगते हैं, पर मेरा फेवरेट रोज है।